अरे वाह! इतने सारे खिलौने। अरे वाह! ये तो खिलौने का मेला लग रहा है। अरे वाह! ये क्या है? तो ट्रैक्टर है। अरे वाह! इतने सारे टॉय, इतने सारे व्हीकल्स। अरे नहीं, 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 ये तो मेला लग रहा है। चलो, चलो, चलो इन खिलौनों का खरीदते हैं अभी। वेरी गुड। अरे वाह! ये क्या है? 2 बेबी हैं। चलो, चलो आप कौन-सा खिलौना खरीदोगे? चलो, चलो। अरे वाह! वेरी गुड। तुम कौन-सा खिलौना खरीदोगे? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। वेरी गुड। तुम्हारे लिए कौन-सा खिलौना खरीदते हैं? अरे वाह! वेरी गुड। नो, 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 बताओ जल्दी बताओ बेबी, इतना टाइम नहीं है। वाह! बेबी यहाँ तुम यहाँ बैठ जाओ, हम तुम्हारे लिए कोई गन लेके आते हैं। अरे वाह! ये तो स्पाइडरमैन है। चलो, चलो, चलो स्पाइडरमैन। अरे वाह! कितना अच्छा लग रहा है। बेबी के लिए स्पाइडरमैन को चालू करके देखते हैं, कहीं खराब तो नहीं है। चलो, चलो चालू करके देखते हैं। वेरी गुड, वेरी नाइस। अरे वाह! स्पाइडरमैन कितना अच्छा डांस कर रहा है। अरे वाह! बेबी तुम्हारे लिए ये स्पाइडरमैन। चलो, चलो स्पाइडरमैन को बंद कर देते हैं अभी। अरे वाह! इस बेबी के भी लिए भी खिलौना खरीदते हैं। चलो, चलो बेबी जल्दी बताओ तुम्हारे लिए कौन-सा खिलौना खरीदते हैं? अरे वाह! बेबी के लिए गन खरीदते हैं। अरे वाह! ये मुझे चाहिए। चलो, चलो, चलो आपको भी दिला देते हैं। बेबी तुम यहाँ बैठ जाओ। चलो, चलो तुम्हारे लिए गन लेके आते हैं। अरे वाह! बेबी तुम्हारे लिए गन लेके आते हैं। वाह! चलो, चलो, चलो गन को चला के देखते हैं। अरे वाह! गन चल रही है, चला के देखो इसको। अरे वाह! गन तो चलती भी है। चलो, चलो गन चलती भी है। चलो, चलो गन को यहाँ रख देते हैं बेबी के पास। अरे वाह! इस छोटा बेबी के लिए भी और कुछ आइटम खरीदते हैं। अरे नो, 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 नो तुम शॉपिंग कर लो जल्दी।